आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज ये ना ही कोई ब्लॉग है ना ही कोई शूट है। आज है हम लोग चैलेंज करने वाले हैं नो हैंड फूड ईटिंग चैलेंज। तो इसमें हम लोगों के हाथ पीछे बंद होंगे, हम लोगों को कैमरा मैन कई सारे सामान देंगे, उसको हम लोगों को अपने माउथ से खाना है, हैंड यूज नहीं करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले कैमरा में हैंड डाल देंगे। चलो स्टार्ट करते हैं अपना चैलेंज इसके साथ। बन चुका है मेरे पीछे ये देखो। फर्स्ट राउंड में हम लोगों को मिला है ये फ्रूटी। इसको अपने माउथ से स्ट्रॉ पकड़ के फ्रूटी के फुल में डालना है। चलो स्टार्ट। मैं इस राउंड में फर्स्ट हूँ। बल्ले बल्ले। ये देखो मेरा ओपन हो गया है, बट मेरी स्टो नीचे गिर गई, उसमें जाते जाते रुक गई। और मेरा पता है, मेरा पूरा मतलब स्टो घुस गया था, मैंने अपने दांत से उसको मारा है। गाइस ये सेकंड राउंड है चिप्स का। ये हमको चिप्स मिली है टमाटो, वो सॉरी पोटैटो चिप्स। इसको हम लोगों को अपने माउथ से फाड़ना है, उसके बाद प्लेट में गिराना है, तब खाना है। ये टफ है थोड़ा। चलिए बिना देरी किए स्टार्ट। मुंह में बाल आ रहे हैं। उठाओ कैमरा मैन। हेल्प कर दी है मैंने। अब उनके यहाँ पैर से चिप्स उठा के उनके पेट में दिया। आप करो, मैं खा रही हूँ। डॉग खाने जा रहा हूँ। तो इस राउंड में मैं ही फर्स्ट आई हूँ, क्योंकि मैंने बार भी लिया था, इसमें गिरा भी दिया, पर इसलिए खाने लगा क्योंकि सारे बाल मेरे मुंह में चले गए। ये देखो बगल में और मेरे बाल कुछ मेरे गले के अंदर चले गए। कोई बात नहीं, होता है चैलेंज। इस राउंड में और मैं आई है फर्स्ट और हम भी आए फर्स्ट ही है, क्योंकि मम्मी का देखो उस तरफ का मेरा दोनों तरफ का खुल गया है, बट ओपन ज़्यादा नहीं हुआ, थोड़ा थोड़ा सा हो गया है, उससे गिरने वाला नहीं है, छोटा छोटा चूरा गिरेगा, बट कोई बात नहीं।
नेक्स्ट राउंड। तो नेक्स्ट राउंड में है ये जेम्स। हम दोनों को जेम्स बहुत कम पसंद है तो हम लोगों ने बहुत थोड़ा लिया है। हम तो बिल्कुल नहीं खाते हैं। खाते हैं तो रुकता है। चलो रुक जा। बिना देरी के थर्ड राउंड हम लोग स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 स्टार्ट। अफसोस की बात इस राउंड में मम्मी फर्स्ट आ गई। इस राउंड में मम्मी फर्स्ट एंड मैं लूजर। तो हमने सोचा पहले कि एक ही बार में सारा अंदर कर दे, पर वो फिर खोजने में थोड़ा प्रॉब्लम होता। मेरे दांत में लग गया है, जेम्स घुस गया है। मम्मी तो इस तरह, मम्मी को पसंद नहीं है, देखो तभी भी कितना जल्दी खाई है। आज पहली बार ये चीज़ खाएं, बाकी लाते हैं लेकिन बच्चे लोग। तो चलिए लेकिन चैलेंज इसी का तो होता है, जो चीज़ ना पसंद हो वही खाया जाता है ना। चलो नेक्स्ट राउंड स्टार्ट करते हैं। और नेक्स्ट राउंड में है हम लोगों के पास चाउमीन। एक सेकंड मैं ऐसे करके दिखा सकती हूँ। मेरा भी लॉक होगा। ये क्या है? ये क्या है? रेड दिख रहा है। तो चलिए मुझे इस राउंड में जीतना है। बहुत जल्दी है इनको खाने की। 3, 2, 1 गो। इसमें दोनों लोग साथ में ही किया। तो देखो मेरे में बिल्कुल भी नहीं है और मम्मा में इतना अच्छा है। प्लेट 4 किलो दिखाता है यार, पूरे फेस पे लग गया। लिप्स के नीचे छछला रहा है ना, मम्मी के पूरे ऑयल लग गया। तो इस राउंड में हम सोचते हैं दोनों ही बेस्ट हैं क्योंकि दोनों ने साथ में फिनिश किया है। तो कैमरामैन अफसोस में हमको नहीं मिला। तो चलो नेक्स्ट राउंड पे चलते हैं। इस राउंड में हम लोगों के पास पेस्ट्री पूरा फेस में पक्का लगने वाला है। लग करो। अभी नहीं, पहले फर्स्ट राउंड पेस्ट्री फेस में लगने वाला बिना फोक के कैसे खाया जाएगा? 3, 2, 1 स्टार्ट। देखते हैं प्रोसेस स्टार्ट। यार अटक रहा है, पानी दे दो। पानी दे दो। चैलेंज नहीं मिलेगा। ये राउंड हम जीते हैं। नीचे का ब्रेड ना बहुत सूखा था, जल्दी निकल। मैं ब्रेड का मैंने कभी मतलब खाता है, खाते हैं, लेकिन वही नीचे का ब्रेड खा लेते हैं। कभी
मन से नहीं खाते ये सब्जी, जो आज खा रहे हैं बच्चों के साथ। तो ये आइसक्रीम तो बिल्कुल नहीं, केक की आइसक्रीम हम कभी नहीं खाते हैं, हमको नहीं अच्छा लगता। मम्मी राउंड जीत चुकी है, अब अफसोस की बात है। चलिए नेक्स्ट राउंड में। तो गाइस हमने मांगा अपने हमें मिला है कैमरामैन पानी, से प्यास लगी थी, हम कभी वो खाए थे तो उसका ब्रेड जो है बहुत सूखा था। पेस्ट्री का। तो मैंने कैमरामैन से अपने पानी मांगा, उन्होंने देखो क्या था, ग्लास में नहीं देखा, इसमें था। ग्लास में कैसे पीती है? हाँ ये ना एनिमल्स की तरह, जैसे एनिमल पीते हैं। चलो स्टार्ट। अब पता चला वैसे मेरी बस कैसे पानी पीते हैं, बहुत तकलीफ होती है अभी। मैं पेट भर गया क्योंकि ठंडा पानी मेरे मुँह में लग रहा है। इनके पूरे फेस में पानी पानी लग रहा है। चलो तो गाइस अब हम अपने हाथ खोलते हैं। अब खोलिए। ऐसे नहीं यार, मेरा मको तो मेरा कोई आराम से बाल नहीं, बाल नहीं, बाल है मेरे दोनों बाल है। मैं खोलूंगा। बाल पहले आगे करो। ओनो बसे बाल बड़े बसे हैं। मुझे ऐसे नहीं खींचो यार, दर्द हो रहा है। आओ टेप निकाल रहे हो या मेरा ऑपरेशन कर रहे हो हाथ का? आराम से बोलो, को बाल खींचो। बाल में टेप लग गया क्या? काहे थे बाल बचाए रहना बेटा, और कैसे छुटाए इसको बोलो। आओ सारे बाल खींचा गए। अब जैसे लगा कि जान में जाना है, नहीं तो सब हाथ दर्द होने लगा पीछे किए हुए। ऐसा कोई यार ऐसे कैसे ऐसा ट्राई कर रहा है। कर सकते हैं? ये हाथ नहीं बांधे थे मेरे हाथ देखो जरा छप गए। छप गए मम्मी के यहाँ। ये देखो ये टेप का यहाँ पे ये मुझे लगा था ये चिपक रहा है। गाइस तो मेरा चैलेंज हुआ आप लोग कमेंट करके बताना किसके सबसे ज्यादा नंबर है और कौन विनर है इस चैलेंज में। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके ही जाना प्लीज, बहुत मेहनत करना पड़ता है। और आप लोग ये चैलेंज ट्राई कर सकते हो, घर पे चैलेंज ट्राई कर सकते हैं। बहुत फनी और बहुत अच्छा चैलेंज है ना। बहुत मजा आया आज हम लोगों ने चैलेंज किया। और आप लोग प्लीज कमेंट करके बताना कैसा लगा आप लोगों को ये आपको वीडियो, पसंद आया या नहीं। और जो भी आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। और मिलते हैं नेक्स्ट चैलेंज या नेक्स्ट ब्लॉग में। और कैमरामैन आप आ जाइए, इनका बहुत बड़ा दान है सब कुछ किया था। भैया ने हमारे साथ मतलब सारा सामान हमने इकट्ठा करके रख दिया था, सिर्फ उठा के भैया को हमारे देना था। अगले वाले यहाँ पे अब शायद हम लोग अगले चैनल करें तो उसमें हम लोग के साथ हैं। तो कैसा लगा आप लोग बताइएगा जरूर कमेंट करके। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज। बाय। मिलते हैं नेक्स्ट चैनल में। बाय बाय।